ये हैं यूनिवर्सिटी। इनका नाम यूनिवर्सिटी क्यों पड़ा है, क्योंकि ये हमको यूनिवर्सिटी से ही मिली थी। इनको इस तरीके से बांधा इसलिए गया है कि ये भागे नहीं, शायद इन्हें बचपन में किसी इंसान ने प्रताड़ित किया हो और ये इंसान से फ्रेंडली नहीं है, तो ये थोड़ा सा अग्रेसिव है, काटने को दौड़ती है। अभी तो शांत बैठी हुई है क्योंकि ये बनी हुई है। इनको हमने पकड़ा क्यों था, क्योंकि ये इनके वजाना में काफ़ी बड़ा बस ना वजाना में काफ़ी बड़ा इनके ट्यूमर था। ये देखिए, आपको नज़र आ रहा होगा, ये अभी तो नहीं है, काफ़ी बड़ा ट्यूमर था यहाँ पर इनके। 12-13 महीनों के बाद हम लोगों ने इनको पकड़ा और बीच बीच में हम लोग 1 साल के अंतराल में पकड़ते रहते, लेकिन ये पकड़ में नहीं आई क्योंकि ये बहुत चतुर चालाक है। इनको हमने होली वाले दिन रेस्क्यू किया था, 21 जून युवा दिवस है आज। तो आज के दिन हम लोग इन्हें रिलीज़ कर रहे हैं इनके ही एरिया में, यानी कि यूनिवर्सिटी में ही हम लोग रिलीज़ कर रहे हैं इन्हें। तुझसे मेरा जीना मरना